तो मैं जब भी हॉस्टल जाती थी ना, तो मम्मी से मैं ज़रूर सब्ज़ी बनवा के लेके जाती थी। इससे मेरा 3 दिन गुज़ारा हो जाता था हॉस्टल में, वो गंदे से खाने से मैं बच जाती थी। तो चलिए फिर बनाते हैं। तो इसके लिए ना मैंने लहसुन और उसके बाद मिर्ची को एकदम फाइनली चॉप करके उसमें हल्दी, मिर्ची, नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। फिर करेले को पील करके उसके बीच में सेट करके उसको काट दिया। फिर ये दही उसमें डाल दिया नमक, और वो दही नमक को मैंने जो है फिल कर दिया करेले के अंदर। और फिर उसके बाद जो है मैंने इसको 30 मिनट्स के लिए रेस्ट किया। फिर उसके बाद मैंने इसका पानी निकाल के इसको अच्छे पानी में धो दिया। और फिर उसके बाद है ना, जो कढ़ाई है उसके अंदर मैंने डाल दिया तेल, और उसके बाद जब तक तेल गर्म हो मैंने इसके अंदर डाल दिए मसाले, फिल कर दिए सारे मसाले करेले के अंदर। उसको कढ़ाई में डाल के 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे, फिर फ्लिप करके 8 मिनट के लिए लो फ्लेम पे बना के गर्मा गर्म तैयार किया।